गुड इवनिंग। ये मर्सिडीज का जो है ये स्टीयरिंग प्रॉब्लम से आई है कार। इसका कंप्लीट रैक जाम हो गया है, टॉर्क सेंसर प्रॉब्लम भी आ रहा है। बस ओके, ये प्रॉब्लम आ रहा है, हम इसको सॉल्व करेंगे। रैक चेंज करना पड़ा तो वो भी हम रैक चेंज करेंगे इसका। ओके, ऑफ कर दो। थैंक यू।